यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है हल्दी, और साथ ही साथ यहाँ पर उन्होंने हाय दोस्तों, वेलकम टू ट्रेंडी अनबॉक्सिंग। आज हमारे पास है महावीर एंड महावीर का हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप। दोस्तों, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, विदाउट वेस्टिंग मच टाइम, लेट्स स्टार्ट। आज हम इस महावीर एंड महावीर हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप का ओवरव्यू देखने वाले हैं। दोस्तों, पहले बात करते हैं इसकी फ्रंट साइड पैकेजिंग की। दोस्तों, ऊपर इन्होंने यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है कि ये एक 100 ml बॉटल है। साथ ही साथ इसका मैन्युफैक्चरर है महावीर एंड महावीर, और इस बॉटल का नाम है हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप। दोस्तों, इस कफ सिरप की खासियत यह है कि ये हल्दी से बना है। आप यहाँ पर सेंटर में क्लियरली देख सकते हो, इन्होंने यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है हल्दी, और साथ ही साथ यहाँ पर उन्होंने हल्दी की इमेज भी दी है। साथ ही साथ जस्ट उसके नीचे उन्होंने मेंशन किया है अदुलसा प्लस तुलसी। इसका मतलब ये है कि इसमें आपको हल्दी, अदुलसा और तुलसी का मिश्रण मिलता है। ये तीनों इंग्रेडिएंट्स कफ और कोल्ड को दूर भगाते हैं। इनके बॉटम पर लिखा है सेडेटिव एंड अल्कोहल फ्री आयुर्वेदिक कफ एंड कोल्ड सिरप फॉर रिलीफ फ्रॉम कफ एंड सोर थ्रोट। दोस्तों, आपको अगर बहुत खांसी हो रही है और आपको सोर थ्रोट है तो आप ये महावीर एंड महावीर का हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप ले सकते हो। अभी देखते हैं पैक की लेफ्ट साइड पर क्या है। पैक के लेफ्ट साइड पर उन्होंने यहाँ पर इसके इंग्रेडिएंट्स दिए हैं, जैसे कि हल्दी, अदुलसा पत्रा, तुलसी पत्रा, लिंडी पाइपर, बहेड़ा, बहरंगी, काकादाशिंगी, फ्रेश अदरक, कपूर, रिंजी मूल, जेस्टी मध, काली मरी, अजवैन, पुदीना फूल, फ्लेवर्ड सिरप बेस। जस्ट उसके नीचे उन्होंने इसके इंडिकेशंस दिए हैं। इफेक्टिव इन कॉफ, कोल्ड, स्टफी नोज, चेस्ट कंजेशन, सोर थ्रोट एंड कॉफ ब्रोंकाइटिस। अगर आपके फेफड़ों में बहुत सर्दी है, आपका नाक बंद हो चुका है, और साथ ही साथ आपको बहुत खांसी है, तो आप दोस्तों ये सिरप ज़रूर ले सकते हो। और इन्होंने यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन, और इसको मैन्युफैक्चर किया है रिवर्स रेमेडीज़, और आप साथ ही साथ यहाँ पर उनका एड्रेस भी देख सकते हो। अभी देखते हैं पैक की ऑपोजिट साइड पर क्या दिया है। पैक की ऑपोजिट साइड पर उन्होंने अगेन यहाँ पर लिखा है ट्रिपल एक्शन फॉर्मूला हल्दी, अदुलसा प्लस तुलसी। हम इसका डोसेज भी देख सकते हैं। एडल्ट्स के लिए फॉर चिल्ड्रन 1 टीस्पून थ्राइस अ डे विदाउट वाटर और एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन। ये रेकमेंड करते हैं 2 से 3 चम्मच बड़ों के लिए, और बच्चों के लिए 1 चम्मच दिन में 3 बार पानी के बिना, और जैसे कि डॉक्टर ने बताया है। पैकेजिंग पर हम इनका मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर भी देख सकते हैं। साथ ही साथ हम इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट भी देख सकते हैं। इसका MRP है 80 रुपये। दोस्तों, ये प्रोडक्ट मार्केट किया है महावीर एंड महावीर ने, और इनका हम यहाँ पर एड्रेस भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, अभी हम इस बॉटल को बाहर निकालते हैं और देखते हैं ये बॉटल अंदर से कैसी दिखती है। तो दोस्तों, ये है महावीर एंड महावीर की हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप की बॉटल। दोस्तों, आप देख सकते हो कि ये येलो कलर की रैपर में आता है। जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने बॉक्स पर दिया है वही सेम इन्फॉर्मेशन इन्होंने इसकी रैपर पर दिया है, जैसे कि इसका नेट वॉल्यूम है 100 ml और इसका MRP है 80 रुपये।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आपने अगर ये महावीर एंड महावीर का हल्दी कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप ऑलरेडी यूज़ किया है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, और आपको कोई क्वेरी है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आई विल मेक टाइम टू आंसर ऑल योर क्वेरीज। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।